क्या बेटा पी हो? फीवर आ रहा है, कोल्ड हो रहा है। तो आपको दवाई तो पी ली ना कोल्ड की? वो तो बहुत, आपको कोई फुर्सत है अपने फोन से फ्रेंड से बात करने की? बात खत्म करके आई हो अपनी फ्रेंड से? हैं? इतनी देर से मैं खा कर खांसी जा रही थी और आप आपको अपनी फ्रेंड से बात करने की फुर्सत नहीं है? खाका कौन खांसता है? वह खांस रही थी। कैसे? खा तो मैं तो दवा पिला के गई थी ना बेटा आपको। अरे यार, दवा पिलाने से क्या हुआ? केयर भी तो चाहिए। तो केयर नहीं होती आपकी? हाँ, केयर बिल्कुल सी होती है। आपको बाहर से आई थी आज सुबह। हाँ। फ्रूटी लेके आ गई। आपको पता है मुझे कोल्ड हो रहा है। तो वो मैं अपने लिए लाई थी ना फ्रूटी, तो मुझे मेरा मत नहीं करेगा।